गुड इवनिंग टू ऑल, गुड आफ्टरनून टू ऑल। गुड टुडे वी आर गोइंग टू परफॉर्म द प्रैक्टिकल ऑफ काउंटर्स। काउंटर्स व्हाट इट विल डू, इट विल काउंट। काउंट मीन्स 0 1 2 3 लाइक दिस, फाइन। तो इट विल काउंट लाइक इन बाइनरी, इट विल काउंट लाइक 0 0 0 1 1 0 1 1। Now, the thing is, in this practical, instead of showing 0 0, it will show LL, LH, HL, HH. ठीक है, so fine. So the thing is, when we are saying it's 2-bit counter, 2-bit counter, counter, so there will be 2 flip-flop in the circuit. For 2-bit counter, there will be 2 flip-flop. And up to how many count it will, up to how many number it will count? So it will count from 0 to 3. When we are saying it's 3-bit counter, so tell me how many flip-flops will be there? I'll tell you. Next, you have to tell. So for 3-bit counter, there will be 3 flip-flop. And how many numbers it will count? 2 raised to power 3, that means 8. 8 means 0 to 7. Theek hai? Now tell me, if I'm talking about 4-bit counter, so how many flip-flops will be there? four. 4 flip-flops will be there. And how many numbers it will count? 16. 16. From where to where? 0 to 15. Exactly. 0 to 15. So let's start with this practical. Today we will perform this practical. Actually, we are supposed to perform this by using gate also, and by using this also, what you call IC also. So today we are going to perform it by using gate, and we will take some different platform. Today we will perform this practical on Felstead. Felstead.com. You can remember this name. You should remember this name, Felstead.com. Now you can see over here, there is by default one circuit is given over here. This is the circuit, and here it is the waveform related with that. But we are interested in our practical. So
First of all, I'll give you the basic introduction about this platform, felstead.com. Suppose you want to perform for some experiment. Say, सिक्वेंशियल सर्किट, सिक्वेंशियल लॉजिक, इसमें सर्किट्स में जाके सिक्वेंशियल लॉजिक और यहाँ पे काउंटर्स. सो सपोज आई चूज इन 4-bit रिपल काउंटर. सो दिस इज रेडीमेड सर्किट. सो यू कैन सी ओवर हेयर इट इज काउंटिंग, इट इज शोइंग द काउंट. Twelve, 13, 14, 15. फिर से 0, 1, 2, 3. So I told you like if it's a 4-bit counter, so 4 flip-flops will be there and that is going to count from 0 to 15. So 15 will be the last, then again it will start from 0. Yes. So this is the, there are n number of circuits given over here. So you can run that. But here we are going to design. We can design our own circuit also. So I'll repeat again how to design our own circuit. So you have to go in the circuit option. There you have to go in blank circuit. Circuit option and then blank circuit. So this kind of blank space will appear. There you have to, we are going to perform the practical for 2-bit counter. 2-bit or synchronous counter. So for that I require 2 JK flip-flop. So यहाँ पे डिजिटल ड्रॉ में जाना है. यू हैव टू गो इन ड्रॉ एंड आफ्टर दैट डिजिटल चिप्स एड जेके फ्लिप फ्लॉप. सो 1, 2. सो 2 जेके फ्लिप फ्लॉप ले लिए. ठीक है, अभी क्या करते हैं, इसका सर्किट आपने काउंटर भी पढ़ा नहीं है क्योंकि हमारा जब पूरा फ्लिप फ्लॉप कंप्लीट हो जाएगा, जब फ्लिप फ्लॉप हमारा पूरा कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हम लोग काउंटर पे जाने वाले हैं. तो फिलहाल के लिए जैसा मैं बता रहा हूँ उस वजह से ही आप समझो इसको. सो दिस इज क्लॉक एंड जे एंड के आर द इनपुट. सिमिलरली हेयर ऑल्सो जे एंड के आर इनपुट एंड दिस इज क्लॉक. तो फ्रॉम हेयर वी विल टेक क्लॉक. Here input and inputs and sources. देखो यहां पे ड्रॉ में गए, इनपुट एंड सोर्सेज, यहां पे क्लॉक लिखा हुआ है, यहां पे रखने का एंड इधर खींच लेने का. तो यहां पे हम लोग क्लॉक दे रहे हैं. ठीक है, अभी ये असिंक्रोनस है. असिंक्रोनस हम लोग 2-bit काउंटर डिजाइन कर रहे हैं. तो उसमें क्या करना पड़ता है कि अगर वो सिंक्रोनस होता है तो एक क्लॉक से ही हम लोग हर सर्किट के क्लॉक को दे देते थे. बट असिंक्रोनस में क्या होता है कि पहले वाले क्लॉक देने का और पहले वाला का जो आउटपुट है वो दूसरे के क्लॉक में जाना चाहिए. ऐसे. ठीक है, दिस इज असिंक्रोनस. मतलब जब ये क्लॉक होकर ट्रिगर होगा, आउटपुट देगा, वो से फिर आप क्लॉक दो और फिर सेकंड वाले को ट्रिगर करो. बाद में क्या करना है, यहां से ड्रॉ में जाके एड वायर ले लेना है.
ठीक है, बाद में इसको यहां से शॉर्ट कर देना है। दिस इज द सर्किट एक्चुअली ऑफ टू बिट असिंक्रोनस काउंटर, आपने पढ़ा नहीं है इसीलिए, और इसको लॉजिक वन देने का है। तो यहाँ पे है इनपुट एंड सोर्स, इनपुट्स एंड सोर्सेस, देयर यू हैव टू गो एंड ऐड वोल्टेज सोर्स, ऐड वोल्टेज सोर्स। ऐड वोल्टेज सोर्स ऐड वोल्टेज सोर्स ठीक है, वहां से उसको ड्रैग करने का। अभी हमें आउटपुट देखने का है, आउटपुट तो एक आउटपुट इसके यहां से लेंगे और एक आउटपुट यहां से लेंगे हम लोग। तो यहाँ पे लॉजिक गेट्स एंड इनपुट एंड आउटपुट, तो ऐड लॉजिक आउटपुट। इस वजह से अभी आप देखो तो ये जो है तो ये LSB है, ये MSB है, मतलब इसको रीड कैसे करने का, तो पहले इसको रीड करना फिर ऐसे, जैसे कि अभी ये यहाँ पे 00 दिखा रहा है, मतलब ये L, ये L हुआ मतलब 00 दिखा रहा है वो, ठीक है। बाद में ये L, ये H हुआ मतलब 01 दिखा रहा है वो, फिर ये H और ये L हुआ फिर ये 10 दिखा रहा है, एंड ये एच और ये एच हुआ तो ये 11 दिखा रहा है ऐसा। तो ऐसे स्टार्ट करना है रीडिंग, तो आप इसको खाली रीड करो, देखो अभी क्या आ रहा है इसके पास। अभी एच एल आया, अभी एच एच, अभी एल एल, 00 01 10 11 00 01 10 11 एल एल, एल एच, एच एल, एच एच, एल एल, एल एच, एच एल, एच एच, 00 01 10 11 00 01 10 11 समझ में आ रहा है क्या ये? हेलो, यस सर, समझ में कैसे लिया, मतलब ये और ये ऐसा है। अभी इसका अगर आपको वेबफॉर्म देखना है तो आप इस वे से देख सकते हो, व्यू इन स्कोप या व्यू इन ऐसा, तो ये इसका आ गया। अभी वैसे ही इस पर राइट क्लिक करो, फिर व्यू इन न्यू स्कोप, अभी दोनों आपस में मर्ज है, उसको अलग अलग करना है तो स्टैक ऑल। तो ये देखो ये एल है, ये ऊपर वाला जो है ये फर्स्ट और ये नीचे वाला सेकेंड, इसको अगर रीड करना है तो हाउ वी आर गोइंग टू रीड इट, how we are going to read it, so this is 10, this is 01, this is 11, abhi dekho ye 00, ye 01, ye 10, ye 11, matlab niche wala pehle lene ka baad mein upar wala,
अब ये 0 0, ये 0 1, ये 1 0, ये 1 1, 0 0 0 1 1 0 1 1, 0 0 0 1 1 0 1 1, 0 0 0 1 1 0 1 1. तो इस वजह से रीड करना है. समझा क्या ये? यस सर. तो दिस इज टू बिट असिंक्रोनस काउंटर. आई गेस 8 स्टूडेंट्स आर देयर राइट नाउ. फ्रॉम 8 स्टूडेंट हाउ मेनी ऑफ यू आर हैविंग लैपटॉप और पीसी राइट नाउ विथ यू, मीन्स आपके घर में है? प्लीज रिप्लाई इन चैट. सर आई डोंट हैव लैपटॉप और पीसी. ओके, एक को पास नहीं है और बाकी 7 के पास क्या है? सर मेरे पास भी नहीं सर पीसी या लैपटॉप. 2 हो गए. और मेरे पास भी नहीं सर. 3 और मेरे पास भी नहीं. 4 और 8 स्टूडेंट 4 आर हैविंग, 4 वी आर नॉट हैविंग. ओके, सो व्हाट वी हैव टू डू इज आप लोग बाद में सेम इसका 3 बिट का कर लो. ठीक है, 3 बिट का कर लो आप लोग. 2 बिट का देख लो, मैं ये वीडियो को अपलोड कर दूंगा. तो जैसे मैंने इसको ड्रॉ किया एज इट इज आप लोग वहां पे करना और 3 बिट का हो जाएगा. ठीक है. Now what I am going to do is आप लोगों के क्लास में SR फ्लिप फ्लॉप एंड D फ्लिप फ्लॉप हो चुका है. आप लोगों को JK फ्लिप फ्लॉप मुझे बताना था, तो मैं लेक्चर में बताने की जगह पे सोच रहा हूँ अभी मैं आपको 1 घंटा बता दूंगा. तो वी विल टेक अ स्मॉल लाइक आफ्टर 5 मिनट्स आई एम गोइंग टू टेक योर थ्योरी सेशन. इन दैट आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू JK फ्लिप फ्लॉप एंड देन वी विल वाइंड अप. इज इट ओके? यस सर.